देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर, इसे इंग्लिश में एक्सकवेटर कहते हैं। ये बड़ी बड़ी मिट्टी और पत्थर खोदता है। ये मजबूत हाथ वाली मशीन है। देखो बच्चों, ये है बुलडोजर, इसे इंग्लिश में बुलडोजर कहते हैं। ये भारी मिट्टी और पत्थर को धकेलता है। इसे जमीन बराबर करने में इस्तेमाल करते हैं। देखो बच्चों, ये है बैकहो लोडर, इसे इंग्लिश में बैकहो लोडर कहते हैं। ये एक तरफ खुदाई करता है और दूसरी तरफ मिट्टी उठाता है। ये छोटी जगहों पर बहुत काम आता है। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक, इसे इंग्लिश में डंप ट्रक कहते हैं। यह रेत, पत्थर और मिट्टी ले जाने के काम आता है। इसका बड़ा बॉक्स पीछे से खुलकर सामान गिरा देता है। देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर ट्रक, इसे इंग्लिश में सीमेंट मिक्सर ट्रक कहते हैं। यह सीमेंट, पानी और बजरी को मिलाकर कंक्रीट बनाता है। इसके ड्रम को हमेशा घूमते हुए देखा जाता है। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर, इसे इंग्लिश में रोड रोलर कहते हैं। यह भारी लोहा का रोलर लेकर सड़क को दबाता है। इसी से सड़क चिकनी और मजबूत बनती है। देखो बच्चों, यह है ग्रेडर, इसे इंग्लिश में ग्रेडर कहते हैं। यह लंबा ब्लेड लेकर सड़क को समतल करता है। इसे सड़क बनाने में खूब इस्तेमाल किया जाता है। देखो बच्चों, यह है फोर्कलिफ्ट, इसे इंग्लिश में फॉर्कलिफ्ट कहते हैं। यह भारी भारी सामान उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखता है। गोदाम और फैक्ट्री में इसका खूब इस्तेमाल होता है। देखो बच्चों, यह है टावर क्रेन, इसे इंग्लिश में टावर क्रेन कहते हैं। ये बहुत ऊंची इमारत बनाने में सामान ऊपर उठाता है। इसे देखकर लगता है ये आकाश छू रहा है। देखो बच्चों, ये है आयशर ट्रैक्टर, इसे इंग्लिश में आयचर ट्रैक्टर कहते हैं। यह खेतीबाड़ी और सामान ढोने में बहुत काम आता है। यह मजबूत, टिकाऊ और किसानों का प्यारा साथी है। देखो बच्चों, ये है कंटेनर ट्रक, इसे इंग्लिश में कंटेनर ट्रक कहते हैं। ये बड़े बड़े बॉक्स ढोता है। ये लंबी दूरी तक सामान पहुंचाता है। देखो बच्चों, ये है पेवर मशीन, इसे इंग्लिश में पेवर कहते हैं। ये सड़क पर डामर एल बिछाने के काम आती है। इसी से सड़क एकदम सपाट बनती है। देखो बच्चों, ये है ट्रैक्टर, इसे इंग्लिश में ट्रैक्टर कहते हैं। ये खेत और निर्माण दोनों जगह काम आता है। ये मिट्टी खींचने और सामान ढोने में मजबूत है। देखो बच्चों, यह है ट्रेंचर, इसे इंग्लिश में ट्रेंचर कहते हैं। यह जमीन में लंबी लंबी खाइयां खोदता है। इसे पाइप और तार बिछाने में इस्तेमाल किया जाता है। देखो बच्चों, यह है कंपैक्टर, इसे इंग्लिश में कंपैक्टर कहते हैं। यह मिट्टी और डामर को दबाकर मजबूत बनाता है। इसे ज्यादातर सड़क और बिल्डिंग साइट पर देखा जाता है। देखो बच्चों, ये है कंक्रीट पंप ट्रक, इसे इंग्लिश में कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं। ये पाइप से ऊंचाई तक कंक्रीट पहुंचाता है। इसे ऊंची इमारत बनाने में खूब इस्तेमाल किया जाता है। देखो बच्चों, ये है व्हील लोडर, इसे इंग्लिश में व्हील लोडर कहते हैं। ये सामने लगे बड़े बाल्टी से मिट्टी उठाता है। इसे ट्रक में सामान भरने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। देखो बच्चों, यह है हाइड्रोलिक हैमर, इसे इंग्लिश में हाइड्रोलिक हैमर कहते हैं। ये बड़े बड़े पत्थर और कंक्रीट तोड़ देता है। यह मशीन एक्सकवेटर के साथ लगाई जाती है। देखो बच्चों, यह है पाइप लेयर, इसे इंग्लिश में पाइप लेयर कहते हैं। ये बड़े बड़े पाइप जमीन में बिछाने के काम आता है। इसे देखकर मजा आता है जैसे पाइप खेल रहा हो। देखो बच्चों, ये है टेली हैंडलर, इसे इंग्लिश में टेले हैंडलर कहते हैं। यह ऊंचाई पर सामान उठाने के काम आता है। यह क्रेन और फोर्कलिफ्ट का मिला जुला रूप है। देखो बच्चों, यह है ट्रैक्टर, इसे इंग्लिश में ट्रैक्टर कहते हैं। यह खेतों और निर्माण स्थल दोनों में काम आता है। यह भारी सामान